आज हम बनाएंगे खाना, है ना? हाँ, तो पहले हम क्या बनाए? पहले आपका फेवरेट बनाना था गाजर हलवा। गाजर बेबी, लेकिन शुगर, लेकिन बेबी कुछ कोई सामान ना खत्म हो गया, तो गाजर का हलवा नहीं बन सकता। गाजर की सब्जी खाओगे? हाँ, गाजर सब्जी। ठीक है, तुम यहाँ बैठ जाओ। नहीं, फ्रिज पे। फ्रिज पे कौन बैठा है बेबी? मैं बैठी हूँ। अच्छा ठीक है, ये चलो यहाँ बैठ जाओ। अरे अब उतरना ना तुम, मुझे कहना वरना गिर जाओगी तुम। ओके चलो यहीं से कर, ऐसे बैठ जाओ आराम से, ठीक है? अब पीछे गणेश जी भी है, ठीक है? ध्यान रखना। तो हम क्या बना रही थी? गाजर सब्जी। उसके लिए हमें चाहिए गाजर, यम्मी गाजर। तो ये यहाँ पे और चाकू खाने की था। अभी इसको काटने से पहले इसको धोना पड़ेगा। अब इसको काटेंगे हम। तो इस वाले पार्ट पे ये है, तो हम इसको नहीं यूज कर सकते भाई। अब मुझे ये चाहिए, यहाँ रख देती हूँ। अब इसको मैं यहाँ पे मैंने ऑयल रखा था ना, हाँ ये अभी यहाँ पे डाल देती हूँ और ये ऑन कर देती हूँ। कब बनेगा, कब गर्म का हो गया? हाँ हो गया। अब इसके अंदर मैं ये डालूँ, छींटे लग जाएंगी। मसाला मेरा स्पेशल मसाला यहाँ पे था, जीरा ये चाहिए मुझे। इसके अंदर है तो हाँ हो गया। मम्मा वो केक मसाला भी डालो ना बेबी, लेकिन ये मीठा नहीं होता। अच्छा ठीक है, केक मसाला सिर्फ केक में डालेगा। ओके। जब तक ये बन रहा है मैं थोड़ा सा सोडा पी ली थी। मुझे भी छोटा तो यम्मी। बस ये बन के लगता है, हम डाल देंगे। बन के लगता है, प्लेट खाएं। ये प्लेट, इसको मैं बाद में धोऊंगी। सबसे पहले मुझे बंद हो गया ना, हाँ अब ये उठाना पड़ेगा। अभी ये प्लेट, अब इसमें हम डालेंगे और थोड़ा सा और क्या क्या लूँ मैं? मुझे थोड़ी सी मिर्ची चाहिए। मिर्ची का मसाला चाहिए, लेकिन मिर्ची का मसाला तो मेरे पास नहीं है। आइडिया, इस तो यहाँ पे रखो, लेकिन मैं गैस चालू नहीं करूँगी, मुझे क्योंकि मुझे करनी है। ये मैं काट लिया। अब इसका एक पीस लेके इसमें थोड़ा सी छिड़क दूंगी। ये वाला पीस ले लेती हूँ, थोड़ा छिड़क देती हूँ। अभी मिर्ची भी खा लूँगी। नहीं मैं मिर्ची भी खाती। हो गया बस। ये मैं बात नहीं करूँगी। ये सिंक में जाएगा। इसका क्या करूँ मैं? इसको ये मैं इसी डाल देती हूँ और ये भी सिंक में जाएगा, लेकिन जब है तो हमारा रेसिपी तैयार। चलो तो मुझे भी खानी है। खाओगी? इस पे मैं बैठो, तुम इस पे बैठो, इतनी छोटू सी हो, इस पे बैठ कर तुम खाओगी। देखो खाओ, यम्मी।
सकती हूँ खाली। वाओ, ये तो बहुत यम्मी। तो अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।